बात 2009-2010 के दौर की है, जब ये लाइंस मैंने पहली बार सुनी। होम इज़ वेयर मॉम इज़। अब सच बताऊं तो इस लाइन का मेरे लिए मतलब सिर्फ एक अच्छे कैप्शन जैसा था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। ये वो दौर था जब ज़िंदगी की सबसे अच्छी यादें, सबसे अच्छे पल सिर्फ जिए नहीं बल्कि जताए भी जा रहे थे। फेसबुक, सोशल मीडिया का दौर। इसी दौर में मैंने अपने बचपन की दहलीज को लांघ कर अडल्टहुड के दरवाजे पर दस्तक दे दी। कॉलेज में एडमिशन लिया। बड़े मोटे मोटे आंसू और बहुत सूजे हुए गाल लेकर मैं कॉलेज गई। वजह ये थी कि मुझे अपने शहर से दूर दूसरे शहर पढ़ने भागना था। न जाने मुझे ऐसा क्यों लगता था कि दूसरे शहर की ज़मीन पर पैर रखकर ही मैं अपने आसमान की उड़ान भर सकूंगी। मेरी परेशानी को शायद मेरी माँ ने समझकर मुझे एक बहुत छोटी सी बात बोली कि ज़िंदगी अपने बक्से में आपके लिए वही लेकर आती है जो आपके लिए बेहतर होता है। सच बताऊं तो उस वक्त वो बात मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी और मैं तो बस ये सोच रही थी कि कॉलेज के 5.5 साल का लंबा सफ़र कैसे कटेगा। पर जब वो 5.5 साल का सफ़र अपने पड़ाव पर पहुंचा तो मैंने पाया कि वो 5.5 साल का हर एक एक पल अपने अंदर पूरी ज़िंदगी समाये बहुत खुशी के साथ बीता। और इसकी वजह थी एक रिश्ता, एक दोस्ती। वो दोस्ती जो मुझे कॉलेज में तो बिल्कुल नहीं मिली पर अपने घर में मिली एक ऐसे रिश्ते में जहाँ मैंने ना उसे कभी ढूंढने की कोशिश करी, ना जहाँ से मुझे उसे मिलने की उम्मीद थी। वो दोस्ती मुझे मिली मेरी माँ में। तो आज की मेरी कविता मेरी माँ के नाम, मेरी सबसे अच्छी दोस्त के नाम। खुद के कभी बताती नहीं राज मेरे सारे उगलवा लेती है। खुद के कभी बताती नहीं राज मेरे सारे उगलवा लेती है। पढ़कर चेहरे पर भूख मेरी बेवक्त खाना वो बना देती है। मेरी हर ख्वाहिशों की अर्जी उस ऊपर वाले तक लगाकर मेरे हर बिगड़े काम वो बना देती है। एक जादूगर जैसी है मेरी माँ, एक जादूगर जैसी है मेरी माँ। सादगी ही है श्रृंगार उसका, सबके हिस्से में लेती है आधा, सबके हिस्से के दुख में लेती है आधा हिस्सा उसका। पर खुद के दुख से खुद अकेले ही लड़ने वाली एक पर्वत सी विशाल मेरी माँ। एक पर्वत सी विशाल मेरी माँ जो न जाने संभाल लेती है खुद में, जो न जाने कैसे संभाल लेती है खुद में। तकलीफ का जो भी कतरा है मुझ में, देती है तो बस सुकून ठंडी लहरों सा। एक समंदर सी गहरी मेरी माँ, एक समंदर सी गहरी मेरी माँ जो अक्सर कहती है मुझे सुनो तुम कभी रुकना मत, इन विपत्तियों के आगे कभी झुकना मत। अरे बहुत बार पीछे खींचे हैं पैर जिंदगी ने मेरे, फिर भी उड़ चली मैं, क्योंकि मेरी हर उड़ान का हमेशा आसमान रही मेरी माँ, मेरी सबसे अच्छी दोस्त मेरी माँ। थैंक यू।